मुख्यमंत्री निशुल्क दवा योजना में मिली खांसी की सिरप से बच्चे की मौत नहीं हुई, यह दावा सीकर CMHO ने किया है। सरकार को भेजी रिपोर्ट में बताया गया है कि जिस सिरप को पीने से बच्चे की मौत होना बताया जा रहा है, उस बैच की दवा झुंझुनू जिले में सप्लाई ही नहीं हुई थी। दरअसल सीकर में 28 सितंबर को 7 साल के नित्यान शर्मा की मौत हो गई थी। परिजनों का कहना था कि बच्चे की तबीयत खराब होने पर चिराना स्वास्थ्य केंद्र में दिखाया गया था। 28 सितंबर की रात सिरप डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड IP/13.5 mg/5 ml बैच संख्या KL 25/148 की 7 से 8 डोज बच्चे को दी गई थी। दवा पीने के बाद रात 3 बजे बच्चे को प्यास लगने पर पानी पिलाया गया था। सुबह 5 बजे बच्चे को संभाला तो अचेत था। बच्चे को नजदीक के प्राइवेट हॉस्पिटल लेकर गए, जहां से उसे कल्याण हॉस्पिटल रेफर कर दिया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। चिराना CHC प्रभारी बोले, जिस दवा की बात वो झुंझुनू सप्लाई ही नहीं हुई। बच्चे की मौत के बाद सीकर CMHO अशोक महरिया और चिराना स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी ने अपनी जांच रिपोर्ट दी। चिराना प्रभारी ने बताया कि जिस दवा को पीकर तबीयत बिगड़ने और उसके बाद मौत होने की बात बच्चे के माता पिता कह रहे हैं, उस बैच की दवाई झुंझुनू जिले में सप्लाई ही नहीं हुई है। चिराना स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी बच्चा आखिरी बार 7 जुलाई को इलाज के लिए आधिकारिक तौर आया था। उसके बाद से यहां चिराना स्वास्थ्य केंद्र इलाज के लिए आया ही नहीं था।